हे गाइस, तो रोज़ की तरह मैं आज भी कॉलेज के लिए निकल ही चुका हूँ सुबह सुबह। और आज मैं बस स्टेशन पे वेट करता हूँ बस की। और मैं सोचता हूँ क्यों ना आज गणपति जी के मंदिर होते हुए चले, क्योंकि आज उनका बर्थडे था। तो आज उन्हें हैप्पी बर्थडे विश करके मैं अपने कॉलेज पे पहुँच जाता हूँ। आज बाद में आज लंच ब्रेक पे हम लंच करते, फिर बहुत मेरे को लिखना था तो लिखने लगा। बाद में फिर हमारे कॉलेज का प्रिंटर ख़राब हो गया था, तो हमने उसे रिपेयर किया। वो प्रॉपर वर्क करना चालू हो गया, तो अच्छा है। फिर जैसे ही हमारी छुट्टी हुई तो आज मैं अपने फ्रेंड्स लोग के साथ बाहर गया था, तो वहाँ से मैं फिर अपने घर चला गया।